Hi everyone, welcome to my village. Look at these beautiful animals. Guys, ये देखो, मैं तुम लोगों को अपना फार्म हाउस और विलेज दिखाती हूँ। कितने मज़ा का व्यू है। गाइस, इधर का वेदर बहुत अच्छा रहता है और इतनी गर्मी भी नहीं होती। गाइस, मेरे हस्बैंड भी आ गए हैं। ये भी इधर मज़े ही करते रहते हैं।